हेलो गाइस, तो आ गई है आईफोन 13 प्रो मैक्स। तो चलिए इसे देखते हैं। इसमें डिज़ाइन में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, जो आईफोन 12 प्रो मैक्स में था डिज़ाइन सेम वही है, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है। अगर डिज़ाइन के मामले में लेना है तो आप आईफोन 12 प्रो मैक्स भी ले सकते हैं, बट इसमें आपको जो चिप मिलती है वो बायोनिक A15 चिप मिलती है, जिसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिलती है। इसे हाथ में पकड़ने में बहुत ही प्रीमियम सा फील होता है। इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त दी गई है। अगर आपको इसके फीचर्स क्वालिटी के मामले में लेना है तो आप ये ले सकते हैं। अगर साइड की बात करें तो साइड में आपको स्टील फ्रेम देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है। अगर बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा मिलते हैं, जो कि आईफोन 12 प्रो मैक्स में भी मिलते थे, वही सेम 12 मेगापिक्सल के, बट इसमें थोड़े से डिफरेंसेस है। इसके कैमरा पम्प थोड़े ज़्यादा उठे हुए। आईफोन 12 प्रो मैक्स की बात करें तो उसके मुकाबले में इसके लेंस काफ़ी बड़े मिलते हैं, जिसकी वजह से इसकी कैमरा क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिलती है। इसके फ़ोटो बहुत ही मस्त आते हैं। अगर वीडियो की बात करें तो इसकी वीडियो क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिलती है। इसमें सिनेमैटिक मोड का फीचर आता है, जिसे आप वीडियो बनाने के बाद भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर नॉच की बात करें तो नॉच थोड़ी छोटी कर दी गई है, आईफोन 12 प्रो मैक्स के मुकाबले थोड़ी छोटी कर दी गई है, मगर हटाई नहीं है। वीडियो देखने में थोड़ी दिक्कत आती है, बट स्क्रीन क्वालिटी की वजह से वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिलती है। नीचे के साइड में आपको चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर ग्रिल देखने को मिलती है। अगर बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो बैटरी परफॉर्मेंस 2-2.5 घंटे ज़्यादा कर दी गई है आईफोन 12 प्रो मैक्स के मुकाबले। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।